अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज FZS वर्जन 2 के अंदर सेल की प्रॉब्लम थी। सेल को आज सर्विस करके हमने फिटिंग कर दिया है। इसके अंदर ऑयल भी लीक हो रहा था, तो हमने इसके अंदर ये रिंगें नहीं मार दी और पैकिंग ट्यूब लगाकर फिटिंग भी कर दिया है। गाड़ी तैयार हो चुकी है। FZS न्यू मॉडल का सेल रिपेयरिंग कामकाज करा हमने आज, जिसके अंदर आपको भी किसी भी चीज़ के सेल के लिए कुछ भी काम काज हो तो हमको कांटेक्ट करें।